कोडीन का सिर्फ मुद्दे पर योगी और अखिलेश के बीच जुबानी जंग तेज है। अखिलेश ने सरकार को घेरने की कोशिश की तो सीएम योगी आक्रामक दिखाई दिए। जो माफिया है उन पर बुलडोजर चलना चाहिए। बुलडोजर एक्शन भी, उसकी तैयारी भी रहेगी। उस समय चिल्लाना मत। मामला तो कोडीन कफ सिर्फ तस्करी का है, लेकिन सीएम योगी और एसपी सुप्रीमो अखिलेश यादव के बीच जुबानी जंग ने यूपी की सियासत को दिसंबर की सर्दी में गरमा दिया है। कालीन भैया, कोडीन भैया, जितने लोग हैं उन सब पे बुलडोजर चलना चाहिए। तो आपको फतिया पढ़ने के लायक भी हम नहीं छोड़ेंगे, तब तक ऐसी कार्रवाई हम कर देंगे। यूपी विधानसभा के शीत सत्र के दूसरे दिन सीएम योगी ने कोडीन कफ सिरप मामले में अखिलेश पर जमकर निशाना साधा। योगी ने वाराणसी कैंट से एसपी उम्मीदवार रहे अमित यादव के साथ अखिलेश की तस्वीर दिखाई और कफ सिरप तस्करी नेटवर्क से एसपी का कनेक्शन जोड़ दिया। यूपी का जो सबसे बड़ा स्टॉकिस्ट है वह शुभम जायसवाल है और वह व्यापारिक साझेदार है अमित यादव का, जो वाराणसी से समाजवादी पार्टी का प्रत्याशी रहा है। अमित यादव की फोटो अखिलेश यादव के साथ तो है ना? ये तो है ना? ये तो है ना? कई तस्वीरें दिखाई जा रही हैं, तो अगर हम तस्वीरों का ही सब कुछ ठीक मान लें और मेरे साथ खड़ा होने वाला ही अगर माफिया है, तो मेरी तस्वीर तो मुख्यमंत्री जी के साथ भी है। योगी ने इस केस में पकड़े गए सिपाही आलोक सिंह का भी एसपी कनेक्शन निकाला। अभी पार्टी ने जारी किया था, आलोक सिपाही है पक्का सफाई। ये भी तय है अखिलेश यादव के साथ उसके फोटो हैं कि नहीं है? हैं कि नहीं है? हमने बर्खास्त किया है। देखिए, हमारी सरकार ने बर्खास्त किया है, हमने उसको बर्खास्त किया है, लेकिन अखिलेश यादव को कुछ गिफ्ट दे रहा है। ये फोटो भी जारी हुई थी ना। योगी ने एक बार फिर दोहराया कि कफ सिरप नेटवर्क की जड़ें एसपी की तरफ जाती हैं और ऐसी कार्रवाई होगी कि फातिहा पढ़ने लायक नहीं छोड़ेंगे। कोई भी बचने नहीं पाएगा। जो भी अपराधी होगा, ये तो मैं जानता हूं आपकी पीड़ा को, क्योंकि जब सरकार की कार्रवाई अपने अंतिम उस तक जाएगी तो आप में से बहुत सारे लोग फतिया पढ़ने के लिए जाएंगे वहां। तो आपको फतिया पढ़ने के लायक भी हम नहीं छोड़ेंगे, तब तक ऐसी कार्रवाई हम कर देंगे। कफ सिरप कांड में जुबानी जंग तेज है, लेकिन बड़ा सवाल यह है कि सरगना शुभम जायसवाल कब जांच के कटघरे में लाया जाएगा, कब उसकी गिरफ्तारी होगी। आज तक ब्यूरो।